जमशेदपुर में पुलिस ने बूचड़खानों पर छापेमारी करते हुए 50 से ज्यादा मवेशियों को बरामद किया। पुलिस ने छापेमारी में एक अभियुक्त को भी गिरफ्तार किया। आपको बता दें कि पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर बिष्टुपुर के धतकी डीह में ये कार्रवाई की। मकानों की छतों और कमरों में मवेशियों को बंद कर रखा गया था और मकानों में दरवाजों पर ताले लगा दिए गए थे ताकि किसी को मवेशी होने का पता नहीं चल सके। झारखंड सरकार द्वारा गौवंशीय पशु की हत्या पर रोक लगाई गई है। इसमें काफ़ी पनिशमेंट है और इसे चोरी छिपे हत्या करने के इरादे से हत्या कर बिक्री करने के उद्देश्य से छिपाया हुआ था, जिसमें गामा कुरैशी के घर के अंदर छत पर भी 15 से अधिक गाय के बच्चे बंधे हुए हैं और पीछे भी कई गायें उसके बच्चे पाए गए हैं। वहीं स्थानीय लोगों ने पुलिस की कार्रवाई का विरोध किया और पुलिस पर पथराव भी किया। फिलहाल पुलिस मामले में मुकदमा दर्ज कर आगे की कार्रवाई में जुट गई है। पंजाब केसरी टीवी के लिए जमशेदपुर से इंद्रजीत सिंह की रिपोर्ट।